ये अल्टो 800 का गियर बॉक्स, ये चौथा गियर फेंक रही है गाड़ी। ठीक है जी, ये गरारी और इसका कड़ा पूरा हाफ चेंज ये कर रहे हैं। ये चौथा गियर फेंक रही थी। ठीक है जी, ये इसका गियर बॉक्स है। और ये देखिए, ये चौथा गियर है इसका और ये तीसरा गियर है। ठीक है जी, ये दूसरा गियर है, ये पहला गियर है। पूरा गियर बॉक्स खोल रखा है। अल्टो 800 खड़ी सामने। ठीक है जी, ये देखिए।